व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू एन अदर गेम प्ले वीडियो। सो गाइस यार, आज हम खेलने जा रहे हैं ड्राइविंग कार गेम। सो गाइस, इस गेम में म्यूजिक इसका कम कर लेते हैं। सो गाइस, इस गेम में रेस होती है शो का। ये हमारी कार होगी और ये बाय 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 भी करनी है। बैक चलो, बैक चलो, बैक बैक बैक। तो गाइस चलो गेम स्टार्ट करते हैं। बैक चलते हैं। ओ भाई, फ्यूल VIP स्कोट भाई। यहाँ से कैमरा हम चेंज करते हैं, ये वाला रखते हैं इसमें भाई। ओ हो चेंज करना भाई। 50 यार्ड में हमें करना है जी। ओ भाई, गुड टर्न। इससे भाई P पे जाएं तो क्या होता है जी। अभी तो भाई D पे चलते हैं, हमें यू टर्न लेना है। इन्हों की जो भाई साहब पार्किंग है। ओ भाई साहब यार मोटू कब चलान काट रहा है पुलिस वाली से। चलो गाइस, फिर से हम स्टार्ट करते हैं। भाई थोड़ी सी राम राम से चलते हैं। गाइस स्पीड पे थोड़ी देर कार की, और हम ओवरटेक करने लगे हैं और इजीली हो गया है। डन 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 डन। ओ हो गाइस, हमें लेफ्ट मुड़ना है, जिसका कार लगाते हैं। ओ भाई साहब, इस गेम में एक ये हाथ बहुत, जहाँ पे टच हो जाए वहीं पे दोबारा से भाई साहब चेक करना। अगर P पे जाए तो भाई बाद में भाई चेक करेंगे हम। पहले हम अच्छे से यू टर्न कर लेते हैं अपनी कार को। गैस मैं आपको इसकी एक बात बताता हूँ। देखो हॉर्न इसका, आवाज कम कर लेते हैं और ओवरटेक अप करना है सबको। वो रेड कलर की कार आपको नजर आ रही है ना, ये मुझे चाहिए। और मैं बॉट करेंगे, लेकिन इसमें पैसे नहीं है। ओ भाई साहब, ग्रेट टर्न देखिए, ड्रिफ्ट भाई, जीप में भी ड्रिफ्ट लग जाती है। ओ फिर एक भाई साहब टर्न लेना है। ओ भाई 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 भाई, बच गया। और यहाँ पे बगाते हैं फिर से भाई। एक टर्न आ गया, स्पीड कम कर लेते हैं टर्न पे। वो इस पे भी भाई ग्रेट टर्न आ गया हमारा। अगर अच्छे से कार को फिर भाई एक रंग भाई, कितना टर्न है। ओ भाई साहब, यहाँ पे येलो जोन पे पार करनी है हमें। अगर सावधानी से काम लेते हैं गाइस। मैं देखो बैक आर से जी बैक होता है गाइस। अभी ध्यान से मुझे पार करनी पड़ेगी ये कार। और गाइस हम थोड़ा सा पहले पीछे लें। चलो अब ध्यान से जी पार्क करते हैं गाइस। ओ भैंस की कहाँ जा रहा है। चलो पीछे चल, पीछे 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 यार, पीछे चले। हाँ ओ डेंट माय गाइस।
गाइस मिशन फेल्ड। ओह टाइम तो नहीं खत्म हो गया बॉयज। और गाइस हमने फिर से ऑन कर दिया है, फिर से हम खेल रहे हैं इस तरह। भाई स्पीड ज़्यादा लगती है, इस तरह ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं गेम है भाई। ओए होए होए बॉयज तो अच्छा अच्छा टर्न लग लिया। स्पीड भाई कम करो, टर्न लेना टर्न लेना टर्न लेना। ओ बॉयज अब कहाँ से बचे हैं ग्रेट टर्न भाई। दो तो हमने कॉइन्स कलेक्ट कर लिए हैं, अब सीधा ही भाई जाना है भाई। फिर से टर्न लेना, थोड़ा इस तरफ हो जाता है टर्न लेने का लिए। ओ भाई ओ अब ये भी ध्यान रखना पड़ेगा मुझे तो। ओ भाई साहब चलो जी चलते हैं आगे की साइड। इंशाल्लाह इस दफ़ा हम कंप्लीट कर ही लेंगे जिस तरह मुझे लग रहा है। ओ भाई साहब ये हैंडल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, वरना नहीं था होना सही। अब सही है भाई। ओ भाई साहब कार्स आ गई हैं, इधर ओवरटेक करते हैं, आगे जाते हैं हम ओवरटेक कर करके। टर्न लेना, थोड़ी स्पीड भाई हम कम में रखते हैं, हमने टर्न लेना है गाइस। ओ ये भाई मैंने गलत टर्न ले लिया, गलत टर्न। अब बैक भी नहीं भाई मैं जा सकता, यू टर्न कह रहे थे लेकिन कोई और पार्किंग भाई। ब्रोकन ब्रेक चलते हैं भाई। 60-50 यार्ड में मैं मोर टर्न करना है। ओ बाय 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 गाइस ब्रेक फेल थी, ब्रेक फेल जिसकी वजह से हम नहीं पहुंच पाए। फिर से हमने गाइस लगा लिया ब्रेक भाई, फेल देखो लग ही नहीं रही गाइस ब्रेक। ब्रेक को पता नहीं क्या होगा गाइस। गाइस अभी ओ भाई साहब कैसे हैंडल आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा मेरे से। ये बहुत चैलेंजिंग गेम स्टार्ट हो गया। तो बॉल परफेक्टर के साथ ही भाई मिस हो गया। फिर से भाई हमने गेम स्टार्ट कर लिया। ओ भाई इस तरह का तो छोड़, अब बातें दे चलते हैं थोड़ी ब्रेक। ओ भाई मुझे लग रहा है मैं फिर मारने वाला हूँ। मुझे लग रहा है ब्रेक फेल हो जाती है इसकी। पीछे भाई जॉर्जी से पता नहीं क्या मसला कार को भी। ओ भाई साहब चलो गाइस पूरा रेस दबा के रखी है, जाना किस तरफ है भाई साहब। स्पीड कम कर लेते हैं गाइस। ये देखें ए हे गाइस ये हैंड कंट्रोल्स इनों का कम है, बस लास्ट टाइम है वरना फिर मैं गेम को एंड करूँगा। ओ ग्रेट बॉय साहब। तो गाइस आज की इस वाले वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये अच्छे लगे तो लाइक कर दो, चैनल पर न्यू सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।